ऑफिस के काम में कॉम्प्रोमाइज तो चलता ही है, बट कॉफी और चाय ब्रेक्स में ना, रेड फ्लैग। इसलिए हम लाए हैं आपके लिए ये बिग बरिस्टा 2.0। ये है एक बीन टू कप कॉफी मशीन जो स्पेशली डिजाइंड है आपके ऑफिस नीड्स के लिए। पहले हम मशीन को वाटर टैंकर से कनेक्ट कर देंगे, फिर हम हॉपर को कॉफी बीन से फिल कर देंगे। उसके बाद हम मिल्क पाइप को मिल्क कंटेनर के साथ अटैच करेंगे। मशीन को ऑन करने के लिए उसके पीछे के स्विच को ऑन कर दीजिए। अब आपको बस 5 to 10 मिनट्स वेट करना है फॉर द मशीन टू वार्म अप। इस मशीन में आपको 8 बटन्स मिलेंगे, 6 ड्रिंक ऑप्शंस और एक हॉट वाटर एंड स्टीम का ऑप्शन भी मिलेगा। Now all you have to do is अपने प्रेफर्ड बेवरेज के बटन पे क्लिक करें और अपना ड्रिंक एंजॉय करें। चल।